Now begins the second chapter, second part of the chapter. Most of the arable land, here in the second chapter, we'll come to know what exactly was the problem of Champaran. This was not one problem, it has three parts. To understand it more clearly, I'll be giving you notes after this later. Abhi sunte. Most of the arable, matlab cultivatable land in Champaran was divided into large estates. These large estates were owned by Englishmen, I have told you. Worked upon by Indian tenants, Indian kiradar farmer unpe kaam karte the. Chief commercial crop was indigo. Landlords compelled, if you see, landlords by force, they compelled all tenants to plant 3/20 or 15% of their holdings, means 15% of the land with indigo. Compulsion kya thi? Minimum 15% या 3/20 land को आपने indigo लगाना है. And surrender और pay कर देना है सारा का सारा indigo harvest as rent. This was done by long term contract. This is the first part of problem. Long term contract था, ये आज की बात नहीं थी. Presently the landlords learned that Germany had developed synthetic indigo. अब इसका मतलब natural indigo is not required, क्योंकि synthetic indigo ज़्यादा economical है. They thereupon obtained agreements from the sharecroppers to pay them compensation for being released from the 15% agreement. Now the English landlords, they wanted to end this agreement. जो भी उन्होंने अब तक किया हुआ था इंडिको, जो आपको अभी फर्स्ट पार्ट में मैंने बताया, इसको खत्म करने के लिए भी उल्टा दे वर आस्किंग मनी फ्रॉम द पेजेंट्स, दे वर आस्किंग कंपनसेशन, इतना पैसा दोगे तो हम इस अग्रीमेंट से छोड़ेंगे. जबकि दे न्यू कि ये अग्रीमेंट ऑलरेडी इट इज टेकिंग अ टॉल ऑन, इट इज अ प्रॉब्लमैटिक थिंग टू फार्मर्स, इट इज अ प्रॉफिटेबल थिंग टू इंग्लिश लैंडलॉर्ड्स. उल्टा वो गरीब फार्मर्स को दे रहे हैं और पैसे दो तो हम ये अग्रीमेंट तोड़ेंगे. अग्रीमेंट तोड़ने का मतलब ऑन द होल लैंड यू कैन कल्टिवेट वॉट यू वॉन्ट. थर्ड पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम, द शेयर क्रॉपिंग अरेंजमेंट वॉज अर्कसम टू द पेजेंट्स, दे डिड नॉट लाइक इट एंड मैनी साइंड विलिंगली बिकॉज दे ऑलरेडी वॉन्टेड टू गेट रिड ऑफ इट, सो दे साइंड इट ऑल्सो. तो कुछ ने तो साइन कर दिया कंपनसेशन देने के लिए, हाँ कर दिया, मतलब उन्होंने पैसे भी दे दिए. कुछ थे हु रेजिस्टेड, व्हाट डिड दे डू, दे एंगेज्ड लॉयर्स. तीसरी बात, लैंडलॉर्ड्स हायर्ड ठग्स, लैंडलॉर्ड्स हायर्ड पीपल, दे हायर्ड एजेंट्स एंड दे हायर्ड सम गुंडास टू गेट व्हाट दे वांटेड. नाउ देयर वाज अ लॉट ऑफ क्योस एंड कंफ्यूजन, पेजेंट्स वर ऑल्सो नॉट वन, दे कुड नॉट know how to get united. Meanwhile, the information about synthetic indigo reached the illiterate peasants who had signed and they wanted their money back. Now, the ones who had signed, they also came back. Unko pata lag gaya ki baaki log paisa nahi de rahe, wo to lawyers unhone le aaye, to unko paisa wapas bhi chahiye tha. To teen tarah ke log ikatthe ho gaye. Kuch jinhone sign kar diye, kuch jinhone sign karke paise lene, aur baaki ke log jo protest kar rahe hain, they don't want to pay. Now begins the next level of the chapter. अब गांधी जी मुजफ्फरपुर से आगे चलकर चंपारण जाएंगे. चंपारण का कैपिटल है मोतिहारी. At this point गांधी arrived in चंपारण, he began trying to get the facts. अब वो सबसे पहले facts और भी इकट्ठे करेंगे. I have given some points in the blue box, 1, 2, 3. उनको ऐसे ही mark करना, it will be easy to understand. He visited the secretary of the British Landlords Association, number 1. क्यों, लैंडलॉर्ड एसोसिएशन है, वो हमें फैक्ट्स देंगे, डिटेल्स देंगे कि कौन से बंदे ने कितना पैसा देना है या नहीं दिया या सो ऑन. बट विल ही गेट द फैक्ट्स, नो, दे विल पुश हिम बैक. सेक्रेटरी टोल्ड हिम दैट दे कुड गिव नो इन्फॉर्मेशन टू एन आउटसाइडर एंड गांधी सेड ही वॉज नॉट एन आउटसाइडर. ये एक पार्ट हो गया. दूसरा उन्होंने अटैम्प्ट जो किया, कॉल्ड ऑन द ब्रिटिश ऑफिशियल कमिश्नर ऑफ तिरहुत डिवीजन इन विच द चंपारण डिस्ट्रिक्ट ले. अब ब्रिटिश ऑफिशियल कमिश्नर के पास गए, वहाँ पे कमिश्नर ने बोला, प्रोसीडेड टू बुली मी एंड एडवाइज्ड मी टू फोर्थविथ टू लीव तिरहुत, और बोला कि साथ के साथ अभी तिरहुत छोड़ के यहाँ से चला जा. तो दो ब्रिटिश ऑफिशियल्स के पास वो गए, उन्होंने कोऑपरेट नहीं किया. गांधी डिड नॉट लीव, थर्ड पॉइंट. इंस्टेड ही प्रोसीडेड टू मोतिहारी. अब वो मोतिहारी में गए, चंपारण में उन्होंने इतना काम किया था, मोतिहारी में उन्होंने क्या काम किया, मोतिहारी उनका कैपिटल था, वहां पे ही स्टार्टेड स्टेइंग इन द कैपिटल ऑफ चंपारण. सेवरल लॉयर्स अकंपनीड हिम एट द रेलवे स्टेशन. अ वास्ट मल्टीट्यूड ग्रीटेड गांधी, मेनी पीपल हैड गैदर्ड देयर. ही वेंट टू अ हाउस, यूज्ड इट एज हेडक्वार्टर्स, कंटिन्यूड इन्वेस्टिगेशंस,
अब ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन एक रिपोर्ट आती है दैट अ पेजेंट हैड बीन मॉल्ट्रीटेड इन अ नियर बाय विलेज. मैंने बताया था गुंडे वगैरह ही ब्रिटिशर्स ने ले लिए थे. नाउ ही वॉन्टेड टू हैव अ लुक एट वट इज रॉन्ग विद दैट पेजेंट, वट इज रॉन्ग विद दैट फार्मर. ही डिसाइडेड टू गो एंड सी द नेक्स्ट मॉर्निंग. ही स्टार्टेड आउट ऑन द बैक ऑफ एन एलिफेंट. अब ये देखो, ऑन द बैक ऑफ एन एलिफेंट ही स्टार्ट्स गोइंग देयर. ही हैड नॉट प्रोसीडेड फार, अभी रास्ते में ही द पुलिस सुपरिटेंडेंट्स मैसेंजर ओवरटूक हिम. तो पुलिस सुपरिटेंडेंट का मैसेंजर आया एंड ऑर्डर्ड हिम टू रिटर्न टू टाउन. और भी कुछ करेगा, यहाँ पे एक बार देख लेते हैं. आप देख रहे हो गांधी का एक्टिविज्म, येलो बॉक्स ऑन द साइड, डिटर्मिनेशन देखो, पेशेंस देखो, सिविल डिसोबीडियंस एट वर्क देखो. इस पूरे प्रोसेस में आप यही देखोगे बारी बारी कि वो कैसे, ही डज नॉट रिटेलिएट, ही डज नॉट फाइट, ही डज नॉट यूज वायलेंस. अगर एक रास्ता बंद हुआ, ही टर्न्स टू द अदर डोर, मोटिवेटिंग द मासेस टू बी फियरलेस एंड यूनाइटेड. सो क्वेश्चन इज देयर, व्हाट हैपेंस व्हेन ही वेंट टू सी द मॉल, हाउ मॉल ट्रीटेड वॉज दिस पेजेंट. अभी इसका आगे एक पॉइंट और आया, ही विल बी ड्रिवन बैक टू मोतिहारी. तो वो खुद अपनी गाड़ी में बिठा के पुलिस सुपरिटेंडेंट का मैसेंजर उनको ड्राइव करेगा और मोतिहारी वापस छोड़ के आएगा. हमें ये देखना है कि कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स के टाइम पे गांधी अंडरवेंट लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स. गांधी कंप्लाइड, सो ही वॉज ड्रिवन बैक इन हिज कैरेज. गांधी कंप्लाइड, द मैसेंजर ड्रोव, गांधी हैड टू अग्री, मैसेंजर ड्रोव गांधी होम वेर ही सर्व्ड हिम विद एन ऑफिशियल नोटिस. अब उसको घर ले गया वो मोतिहारी में वापस, और सर्व किया, दिया उस गांधी को एक ऑफिशियल नोटिस टू क्विट चंपारण इमिजिएटली. नोटिस भी दिया रिटर्न में कि अभी के अभी तुम चंपारण छोड़ के जाओगे. What did Gandhi do? He signed a receipt of the notice. एक receipt पे sign कर दिया and wrote on it कि he would disobey. बता के disobey किया. In consequence, Gandhi received a summons to appear in the court next day. उसका result क्या हुआ? अगले दिन बोला कि तुम्हारी court में पेशी है. Summons मतलब legal notice by the government that you have to come. And come where for the पेशी? In the court. Appear होना था उनको court में. तो अब वॉट विल गांधी थिंक, इसका मतलब क्या हो सकता है? अगले दिन वो अरेस्ट ही कर लें. टू टाइम्स ऑफिशियल्स हैव ट्राइड टू सेंड हिम अवे, वो नहीं माने तो उनको कोर्ट में बुला लिया, मतलब हो सकता है अरेस्ट करके जेल में बंद कर दें. नेक्स्ट पॉइंट, अब ये टाइम गांधी बहुत ज़्यादा अर्जेंटली यूज करने वाले हैं. कैसे? ऑल नाइट ही रिमेंड अवेक, ही टेलीग्राफ राजेंद्र प्रसाद टू कम फ्रॉम बिहार. लॉयर बुलाया, ठीक है, मोर पीपल हुम ही इज गोइंग टू इन्वॉल्व विद इन्फ्लुएंशियल फ्रेंड्स, और भी लॉयर्स लेके आओ. ही सेंट इंस्ट्रक्शंस टू द आश्रम, आश्रम में इंस्ट्रक्शंस भेजी मे बी कि मैं नहीं आने वाला भी कुछ टाइम तक. वायर्ड अ फुल रिपोर्ट टू द वाइसरॉय, वाइसरॉय को भी इन्फॉर्म करा कि क्या क्या यहाँ पे बंगा पड़ा हुआ है. मॉर्निंग फाउंड द टाउन ऑफ मोतिहारी ब्लैक विद पेजेंट्स, उधर से वो लोग भी इकट्ठे हो गए. अब देखो पावर ऑफ द मासेस यहाँ पे हम देखेंगे पॉइंट नंबर 5 में. दे डिड नॉट नो गांधीज रिकॉर्ड इन साउथ अफ्रीका, दे हैड मेरली हर्ड दैट अ महात्मा हु वॉन्टेड टू हेल्प देम वॉज इन ट्रबल विद द अथॉरिटीज. Their spontaneous demonstration in thousands around the courthouse was the beginning of their liberation from the fear of the British. जब वो इकट्ठे हो गए thousands में court house के बाहर, तो उनका start हो गया था fear से liberate होना, डर से, डर उनका दूर होना शुरू हो गया. अब जब thousands में ये लोग इकट्ठे हो गए तो उसका impact क्या हुआ? Point number 6. Officials felt powerless without Gandhi's cooperation. उन्हें लगा भाई ये तो इतने लोग हैं, इनको चुप कौन कराए, शोर मचा रहे हैं, they can become destructive also. Maybe they were. They requested Gandhi to intervene and to regulate this crowd. So Gandhi helped them regulate the crowd. He was polite and friendly. He was giving them concrete proof. Them मतलब Britishers को concrete proof दे रहे थे कि देखो, their might, hitherto dreaded and unquestioned, could be challenged by Indians. कि उनकी जो ब्रिटिशर्स की माइट है, माइट मतलब ग्रेटनेस, पावर, चाहे उससे ड्रेड और ड्रेड करते हैं इंडियंस, डरते हैं इंडियंस, अनक्वेश्चन्ड है, उसको कोई सवाल नहीं पूछते, लेकिन इवन देन उनकी ग्रेटनेस कुड बी चैलेंज्ड बाय इंडियंस, उसको चैलेंज कर सकते हैं इंडियंस अगर ये इकट्ठे हो जाएं तो इनको बेवकूफ़ ना समझना. दीज पीपल दे मे बी मीक, हम्बल और पुअर, बट इफ दे गेट टुगेदर दे कैन रूइन यू. So this way, he showed, he kind of projected the possible destruction in the front of these officials at Champaran. Now, the government was baffled. Wo confused ho gaye government.
The prosecutor requested the judge to postpone the trial. They were so scared that they thought आज हम courtroom बंदी कर देते हैं. Apparently the authorities wished to consult their superiors. ऐसा लग रहा था कि they wanted to consult their higher authorities, higher government officials, higher magistrate कि गांधी के केस को आगे प्रोसीड करें भी कि ना करें और कैसे करें. But Gandhi was there. He was rigid. He was adamant because he had not done anything wrong. He protested against the delay. He read a statement pleading guilty. अब ये statement, it is, these lines are very important and very difficult also. Listen, I'll try to explain it as easily as possible. अब Gandhi was very good at play of words. He was also a lawyer. So he told the court in that he was involved in a conflict of duties. उसकी duties में ही conflict चल रहा है. उसको बहुत सारी duties पूरी करनी है, वो कैसे करें. तो अपनी pathetic वाली इमेज उन्होंने कोर्ट के सामने रखी. ड्यूटीज कौन सी थी? ऑन वन हैंड ड्यूटी नंबर वन, नॉट टू सेट अ बैड एग्जाम्पल एज अ लॉ ब्रेकर, मुझे कानून नहीं तोड़ना है. ऑन द सेकेंड हैंड ड्यूटी नंबर टू, टू रेंडर द ह्यूमैनिटेरियन एंड नेशनल सर्विस फॉर विच ही हैड कम. ड्यूटी नंबर टू है कि उसको नेशनल सर्विस करनी, ह्यूमैनिटेरियन सर्विस करनी है, इंसानों की सेवा करनी है. ये दोनों ड्यूटीज करने के चक्कर में क्या हो गया? ही कुड नॉट लीव चंपारण, ही कुड नॉट लीव मोतिहारी, ही कुड नॉट रिटर्न बैक, ही कुड नॉट सेव हिमसेल्फ फ्रॉम इंटरवीनिंग इन टू द केस ऑफ दीज पेजेंट्स ऑफ चंपारण. उसे ये करना ही पड़ेगा क्योंकि ड्यूटी नंबर टू आती है. ड्यूटी नंबर वन आती है कि वो कानून नहीं तोड़ना चाहता, इसलिए उन्होंने बोला, बता के बोला कि मैं वापस नहीं जाऊँगा. एंड ही अपियर्ड फॉर द लीगल प्रोसीडिंग इन द कोर्ट नेक्स्ट डे, क्योंकि कहते मैं कानून भी नहीं तोड़ना चाहता. अब वो करे क्या? ऐसा जब उन्होंने सवाल पूछा तो उन्होंने अपना, ही गेव हिज एक्सप्लेनेशन टू द कोर्ट. He disregarded the order to leave. He said, I did not obey that I was supposed to leave. I did not obey that. Why? Not for want of respect for lawful authority. Kehta ye nahi ki main respect nahi karta authority ki, law ki. But in obedience to the higher law of our being. But I have to obey the higher law of our being. Hamari existence ka higher law kya hai? The voice of conscience. Hamari antaratma, hamari inner voice. What is inner voice? These values, truthful, help the poor, all these things. He says, now tell me what is my fault and tell me what is the punishment, how the court will punish me. He asked the penalty due. The magistrate announced that he would pronounce. The magistrate announced that he would pronounce the sentence after a 2-hour recess. अब मजिस्ट्रेट हो गया, ही वॉज बैफल्ड, कन्फ्यूज हो गया कि वो करे क्या. गांधी ने अपना केस ही ऐसे प्रेजेंट किया कि पनिशमेंट तो उसको वो दे नहीं सकता था कोई, तो उसने क्या करा, 2 hour की रिसेस डिक्लेयर की और बोला, गांधी यू अरेंज फॉर अ बेल इन दीज 120 minutes. गांधी रिफ्यूज, ही सेड मैं क्यों बेल करूँ, बेल तो मैं तब करूँ जब, अगर तुम तो मुझे कोई पनिशमेंट दो. जब पनिशमेंट ही नहीं दी, अरेस्ट ही नहीं दिया और ये प्रूव ही नहीं हुआ कि किस बेसिस के ऊपर मेरी अरेस्ट होनी है, तो मैं, वो कहते कि मैं बेल क्यों लूँ. I will not arrange for any bail. This way he was making his work also easy. And he was again putting the ball in the magistrate's court. He was again making the task difficult for the magistrate. So Gandhi refused and the judge released him without bail. When the court reconvened, the judge said he would not deliver the judgment for several days. So एक बार ही तो उसको बिना बेल के छोड़ दिया, उसके बाद जब दोबारा कोर्ट लगी तो दोबारा कोर्ट ने भी यही बोला कि अभी और दिन रुक जाओ, हम जजमेंट नहीं देंगे कुछ देर के लिए. एंड मीनवाइल गांधी वाज अलाउड टू बी फ्री. तो जज ने अपनी जजमेंट ही रोक दी बहुत सारे दिनों के लिए, पॉसिबली महीना 2 महीने का टाइम इनको मिल गया होगा. राजेंद्र प्रसाद, ब्रिज किशोर बाबू, मौलाना मजहरुल हक एंड सेवरल अदर प्रोमिनेंट लॉयर्स हैड अराइव फ्रॉम बिहार. दे कॉन्फर्ड विद गांधी. What would they do if he was sentenced to prison? Gandhi asked. अब यहाँ पे हमें रुकना है. Whatever, even if court has not given the judgment, there is one thing clear that the court somewhere wants that Gandhi should be arrested. Gandhi is also prepared. He was prepared earlier also. You remember? Now again he is prepared that they can arrest him anytime. So he was proactive. He wanted to utilize the time available to him in the best possible way. So अब ये जो लॉयर्स उनके साथ आए, 3 names are written,
ये लॉयर्स कहते हैं भी हम तो तुम्हें हेल्प करने आए हैं, तो गांधी आप सामने होंगे तो हम हेल्प करेंगे, अदरवाइज हम चले जाएंगे. तो गांधी इज गोइंग टू स्कोल्ड देम. ही विल से कि ये जो पेजेंट्स हैं ये तुम्हारा लोकल एरिया है, तुम्हारे बंदे हैं, तुम इनके साथ काम कर चुके हो, इनसे पैसे भी अभी ले चुके हो, बिकॉज यू हैव बीन दीज हैव बीन योर क्लाइंट्स. इनको छोड़ के तुम भाग जाओगे? इवन इफ आई एम अरेस्टेड यू शुड नॉट डू दैट. तो दे डिस्कस एंड दे अग्री, यस गांधी हम नहीं छोड़ के जाएंगे इनको, और अब अगर जेल भी जाना पड़ा हमें तुम्हारे साथ तो वी आर रेडी. दिस वे ही यूज टू ट्रांसफॉर्म पीपल्स थॉट्स, ही यूज टू मेक देम थिंक मोर लॉजिकली एंड पीपल वुड अग्री बिकॉज ऑफ द वैल्यूज. जो सच और सही होता है उसका अल्टीमेटली लोग अपने आप अप्रिशिएट करके उसका साथ देते हैं. तो ये रीड करेंगे. दे कॉन्फर्ट विद गांधी वॉट वुड दे डू इफ ही वॉज सेंटेंस टू प्रिजन. गांधी आस्क्ड वाई. द सीनियर लॉयर रिप्लाइड दे हैड कम टू एडवाइज एंड हेल्प हिम. इफ ही वेंट टू जेल देर वुड बी नोबडी टू एडवाइज एंड दे वुड गो होम. वॉट अबाउट द इनजस्टिस टू द शेयर क्रॉपर्स, गांधी डिमांडेड. द लॉयर्स विथड्रू टू कंसल्ट. पीछे हो गए, उन्होंने आपस में सलाह करी. राजेंद्र प्रसाद हैज रिकॉर्डेड द अपशॉट ऑफ देयर कंसल्टेशन. तो राजेंद्र प्रसाद बताते हैं कि उन्होंने क्या बोला. दे थॉट अमंग्स देमसेल्स दैट गांधी वॉज टोटली अ स्ट्रेंजर एंड येट ही वॉज प्रिपेयर टू गो टू प्रिजन फॉर द सेक ऑफ द पेजेंट्स. अभी उन्होंने ये सोचा कि गांधी एक थर्ड पार्टी था, उनका कोई डायरेक्टली रिलेशन नहीं था, फिर भी ही वॉज प्रिपेयर टू इवन गेट अरेस्टेड. बट ये लोग ये अपने आप को आउटसाइडर बता के भागने की तैयारी कर रहे थे. इफ दे ऑन द अदर हैंड बींग नॉट ओनली द रेजिडेंट्स ऑफ द एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट बट ऑल्सो दोज हु क्लेम्ड टू सर्व टू हैव सर्व दीज पेजेंट्स शुड गो होम, इट वुड बी शेमफुल डिजर्शन. उनको अपने आप पर यह बात सोच के शर्म आई कि इन पेजेंट्स के साथ उनका रिश्ता ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है जैसे कि गांधी का उनके साथ हो. अगर वो बाहर का बंदा आके हमारे लिए जेल लेने को तैयार है तो हम अपने ही फार्मर्स के लिए, अपने एरिया के लिए, अपने क्लाइंट्स के लिए क्यों नहीं हम, वाई शुड नॉट वी हेल्प देम. तो दे फाउंड इट वेरी शेमफुल. दे अकॉर्डिंगली वेंट बैक टू गांधी एंड टोल्ड हिम दे वर रेडी टू फॉलो हिम टू जेल. वो तैयार हो गए और गांधी ने बोला द बैटल ऑफ चंपारण इज वन. He took a piece of paper and divided the group into parts, into pairs and put down the order in which each pair was to court arrest. फिर वो उन्होंने तैयारी ही ऐसे शुरू कर दी कि अगर अरेस्ट के पॉइंट पे आ गई है कोर्ट तो अब अरेस्ट ही कर लें. तो अरेस्ट के लिए वो तैयारियां करने लग गए कि अगर अरेस्ट होना पड़ा तो कैसे कैसे अरेस्ट करेंगे, अपने करवाएंगे खुद को और कैसे कैसे प्रोसीड करेंगे. सी द पिंक बॉक्स. पीपल इन्वॉल्व लॉयर्स, ये आपने देखना है. Now these lawyers were not dedicated when they joined Gandhi for the Champaran issue. Why? Because they were money-minded. And how did Gandhi change their perspective? The highlighted part you will have to find the answer from. What was the change? कैसे वो change हुए उन्होंने ultimately? क्या बोला? What made Gandhi declare victory of Champaran? This change that they now, these lawyers also, so many influential people were ready to go to jail because of Gandhi's initiative. He found that now their case was becoming very, very powerful. Now begins the next part of the chapter. Over here, what will happen is that how the case will proceed further, और इस केस में विक्ट्री कैसे हुई. तो ये लास्ट पार्ट है इस केस की प्रोसीडिंग का और विक्ट्री कैसे होती है. Several days later, Gandhi received a written communication from the magistrate. अब काफ़ी दिन बाद magistrate ने बोला था ना कि मैं अभी कोई प्रोसीडिंग नहीं करूँगा. अब आ गया magistrate का जवाब. उन्होंने बोला क्या, अरेस्ट के लिए नहीं बोला. लेफ्टिनेंट गवर्नर, इनका नाम है सर एडवर्ड गेट, अभी आगे नाम आएगा. लेफ्टिनेंट गवर्नर एडवर्ड गेट ने, सर एडवर्ड गेट ने गांधी को बोला, उन्होंने बोला है magistrate को that the case will be dropped. पहली बात, केस को कैंसिल ही कर दिया उन्होंने. So this was one victory, okay, first victory. Civil disobedience had triumphed the first time in modern India. तो उन्होंने civil disobedience किया था ना court में, conflict of duties बोला था और disregard of order to leave उन्होंने ये भी किया था. तो यहाँ पे देखा हमने कि civil disobedience finally after several days it wins and the case was dropped. But Gandhi and the lawyers now proceeded to conduct a far-flung inquiry. ये बात सुन के उन्होंने अपनी इंक्वायरी और तेज कर दी. Into the grievances of the farmers, deposition by 10,000 peasants were written down, notes were made on their evidence, documents collected, whole area throbbed with the activity of investigators and vehement protests of the landlords. तो पूरा क्लैश चल रहा था.
लैंडलॉर्ड्स प्रोटेस्ट कर रहे थे, ये लोग इन्वेस्टिगेट कर रहे थे. गवर्नर ने बोला योर केस इज ड्रॉप्ड. इन जून गांधी वॉज समन्ड टू सर एडवर्ड गेट द लेफ्टिनेंट गवर्नर. तो जून में उन्होंने मीटिंग के लिए गांधी को बुला लिया. बिफोर ही वेंट ही मेट लीडिंग एसोसिएट्स एंड अगेन ले डिटेल्ड प्लान्स फॉर सिविल डिसोबीडियंस इफ ही शुड नॉट रिटर्न. गांधी वॉज अगेन प्रिपेयर्ड दैट ही इज गोइंग टू बी अरेस्टेड अगेन. सो ही चॉक्ड आउट प्लान्स फॉर सिविल डिसोबीडियंस कि अब हमारा सिविल डिसोबीडियंस वाला नेक्स्ट स्टेप क्या होगा. अगर मैं वापस नहीं आता तो हम लोग कैसे डील करेंगे केस को. चलो एनीवेज ही गोज फॉर द मीटिंग. मीटिंग एक नहीं, देर वर फोर प्रोट्रैक्टेड, फोर लॉन्ग इंटरव्यूज विद द लेफ्टिनेंट हु एज अ रिजल्ट अपॉइंटेड. अब चार मीटिंग्स हुई, उस मीटिंग का रिजल्ट क्या हुआ, अपॉइंट किया गया, क्रिएट किया गया एक ऑफिशियल कमीशन ऑफ इंक्वायरी इनटू द इंडिगो शेयर क्रॉपर सिचुएशन. सो वन ऑफिशियल कमीशन ऑफ इंक्वायरी बैठा, मतलब कि एक ऑर्गेनाइजेशन तैयार करी गई, ऑफिशियल कमीशन जिसका जो जिसको बोला जाता है. उन्होंने क्या करना था, वो प्रॉपर मीटिंग करेंगे. इसके अंदर कौन था, कमीशन कंसिस्टेड ऑफ लैंडलॉर्ड्स वन, सेकेंड गवर्नमेंट ऑफिशियल्स एंड गांधी एज रिप्रेजेंटेटिव, सोल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पेजेंट्स. पूरे पेजेंट्स की तरफ से कल्ला महात्मा गांधी ही वॉज द ओनली रिप्रेजेंटेटिव टू पार्टिसिपेट एंड स्पीक अबाउट द प्रॉब्लम्स ऑफ पेजेंट्स. तो तीन थ्री कैटेगरीज थी, लैंडलॉर्ड, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स एंड गांधी. गांधी रिमेंड इन चंपारण फॉर एन इनिशियल अनइंटरप्टेड पीरियड ऑफ 7 months एंड देन अगेन फॉर सेवरल शॉर्टर विजिट्स. The visit undertaken casually on the entreaty of an unlettered peasant, unlettered मतलब illiterate peasant, in the expectation that it would last a few days, occupied almost a year of Gandhi's life. तो गांधी had not thought कि he would require to stay in Champaran for so long. करते करते पूरा एक साल लग गया था इस पूरे इशू को. ये बात यहाँ पर इसलिए लिखे क्योंकि अब चंपारण एपिसोड एंड हो रहा है and now victory is quite close. तो we come to know that ultimately official क्रिएट हुआ जिसके अंदर थ्री कैटेगरीज थी, फोर इंटरव्यूज के बाद ये सब हुआ. अब उस कमीशन ने क्या किया, इस ऑफिशियल कमीशन का रिजल्ट क्या हुआ बैठने का, व्हाट डू यू थिंक, विल द पेजेंट्स विन और विल द ब्रिटिशर्स विन. ऑफ कोर्स पेजेंट्स विल विन, क्योंकि अगर वो नहीं जीते तो हम ये गांधी का चैप्टर क्यों पढ़ रहे होते आज. तो ऑफिशियल्स, द ब्रिटिश ऑफिशियल्स, दे लूज अगेंस्ट गांधी. The official inquiry assembled a crushing mountain of evidence against the big planters. इनके पास evidence बहुत थे. अब आपने देखा chapter में कितनी बार तो evidence collect होने की बात हुई है, तो इसका मतलब collect भी बहुत सारा हुआ था. When they saw this, they agreed in principle to make refunds to the peasants. अब क्या बात आई निकल के कि they agreed to pay refunds. तो I have given a green box. Victory one, lot of evidence produced. विक्ट्री टू, रिफंड वॉज अग्रीड अपॉन. दूसरी विक्ट्री ये थी. अब रिफंड की जब बात हुई, हाउ मच मस्ट वी पे, गांधी को ही पूछते हैं, तो बताओ कितने पैसे देने पड़ेंगे. दे थॉट ही वुड डिमांड रीपेमेंट इन फुल ऑफ द मनी विच दे हैड इलीगली एंड डिसीटफुली एक्सटॉर्टेड फ्रॉम द शेयर क्रॉपर्स. अब उन्होंने ये सोचा कि जो पैसा देना पड़ेगा वो फुल का फुल अमाउंट देना पड़ेगा जो उन्होंने धोखे से पेजेंट से ले लिया था, फुल देना पड़ेगा. बट गांधी आस्क्ड फॉर ओनली 50%. There he seemed adamant. और उन्होंने बोला कि नहीं, हम 50% ही लेंगे. Writes Reverend J. Z. Hodge, a British missionary in Champaran, who observed the entire episode very closely. तो लोग बताते हैं कि उन्होंने सिर्फ 50% मांगा. Thinking probably that it would not give way, the representative of the planters offered to refund to the extent of 25%. अब उन्होंने सोचा कि शायद वो नहीं मानेगा, पर फिर भी they offered कि चलो 25% ले लो. And to his amazement, Mr. Gandhi took him at his word, thus breaking the deadlock. तो Mr. Gandhi ने 25% को भी हाँ कर दी. देखने में लग रहा था कि वो 50 से कम नहीं करेंगे, लेकिन मिस्टर गांधी ने 25% को यस बोल दिया. अचीवमेंट क्या है, ब्रेकिंग द डेड लॉक, रिसीविंग मनी, मेकिंग देम अग्री टू पे द मनी, डेड लॉक तोड़ दिया. 25% एक ऐसा अमाउंट था जिसको वो मना भी नहीं करेंगे. इससे कम अगर उनको पे करने को बोला जाता तो उनके लिए 25% ही बहुत कम था, नंबर वन. सेकेंडली 25%
से उनके उनके लेवल के लिए बहुत ज़्यादा कम हो जाता है. इतना तो उनका उनको देना चाहिए भी था. इट सूट्स देम यू नो, नॉट द अदर वे बट इन अ पॉजिटिव वे. इट सूट्स द ब्रिटिश लैंड लॉर्ड्स टू पे दिस मच. इट इज इट दे कुड इजीली अफोर्ड टू पे दैट मच. सो डेडलॉक ब्रेक हुआ. मनी वॉज रिसीव्ड. सेटलमेंट वॉज अडॉप्टेड यूनानिमसली बाय द कमीशन. अब गांधी को लोगों ने पूछा कि इतना कम पैसा आपने क्यों अग्री किया. तो गांधी एक्सप्लेन्ड, अमाउंट ऑफ द रिफंड वॉज नॉट इम्पॉर्टेंट. इट वॉज लेस इम्पॉर्टेंट दैन द फैक्ट दैट लैंड लॉर्ड्स हैड बीन ऑब्लाइज टू सरेंडर अ पार्ट ऑफ मनी एंड विद इट अ पार्ट ऑफ देयर प्रेस्टीज. तो वो रिफंड की अमाउंट इम्पॉर्टेंट नहीं है. इम्पॉर्टेंट क्या है, दो बातें. उनको पैसा देना पड़ा. पैसे के साथ क्या देना पड़ा, अपनी प्रेस्टीज, उनकी ईगो क्रश हुई. सो कहते ये दो चीज़ें हैं जो एक्चुअली विचार विक्टोरियस. सो इट वॉज विक्ट्री फॉर अटैक ऑन ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स प्रेस्टीज. अब ये अटैक कैसे जस्ट वाकई जो हमें यहाँ लग रहा है कि वो इतनी बड़ी बात नहीं है, बट लेटर ऑन यू विल सी दैट गांधी वॉज राइट. कैसे, एज फार एज पेजेंट्स वर कंसर्न द प्लांटर्स हैड बिहेव्ड एज लॉर्ड्स अबव द लॉ. तो वो अपने आप को लॉ के ऊपर के भगवान समझते थे. नाउ द पेजेंट्स सॉ दैट ही हैड राइट्स. विक्ट्री नंबर 5 क्या है, पेजेंट्स गॉट लिबरेटेड फ्रॉम फियर. दे न्यू दैट दे हैड राइट्स एंड दे न्यू दैट दे कुड डिफेंड देमसेल्व्स. दे लर्नड करेज. ये विक्ट्री नंबर 5 है. Even justified Gandhi's possession. Within a few years, British planters abandoned their estates. मैंने बोला था ना, अभी पता लग जाएगा कि गांधी का ये जो उन्होंने ये ट्रिक यूज़ की थी कम पैसे वाली, वो कैसे बाद में असर लाई. ब्रिटिश प्लांटर्स को शर्म इतनी आई दैट दे अबैंडन्ड देयर एस्टेट्स विदिन अ फ्यू ईयर्स एंड दैट लैंड केम बैक टू द पेजेंट्स. इंडिगो शेयर क्रॉपिंग डिसअपीयर्ड कम्प्लीटली. ब्रिटिश अबैंडन्ड एस्टेट्स एंड इंडिगो शेयर क्रॉपिंग डिसअपीयर्ड. दिस शोज दैट वॉट गांधी हैड थॉट अर्लियर, ब्रेकिंग द डेड लॉक हैड सच अ ग्रेट इम्पैक्ट. गांधी, अब हम लास्ट पार्ट ऑफ चैप्टर पे आ गए हैं. इंडिगो जो इशू था वो हाँ ख़त्म हो गया. अब थोड़ा सा जनरल पार्ट है ये कि ड्यूरिंग द स्टे ओवर देयर गांधी नोटिस दैट दीज पीपल वर लिविंग इन वेरी अनहाइजीनिक कंडीशन. सो हाउ ही यू नो कॉन्ट्रीब्यूटेड टू द कल्चरल एंड सोशल बैकवर्डनेस ऑफ सोशो दिस एरिया, सोशो कल्चर अपलिफ्टमेंट. गांधी नेवर कंटेंटेड हिमसेल्फ विद लार्ज पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सॉल्यूशंस. ही सॉ the cultural and social backwardness in Champaran villages and wanted to do something about it immediately. He appealed for teachers Mahadev Desai and Narihari Parikh, two young men who had just joined Gandhi as disciples, and their wives, and they volunteered for the work. ये points मैंने mark किए हैं, आप इनको अपने हिसाब से please see them, they are important. ये पूरा का पूरा question आया था long में ये वाला कि what did he do for the socio-cultural upliftment of Champaran people. तो इसलिए ये you'll have to learn it, it is an essay. Then several more came from Bombay, Pune and other distant parts of the land. Devdas, Gandhi's youngest son, also arrived. Mrs. Gandhi, she also arrived. Primary schools were opened in 6 villages. So schools khole. Kasturbai, Gandhi's wife, taught the ashram rules on personal cleanliness and community sanitations. Health conditions were miserable. Gandhi got a doctor to volunteer his services for 6 months. 3 kinds of medicines. These are general blanket medicines. They were available. Castor oil, quinine and sulfur ointment. Anybody who showed a coated tongue was given a dose of castor oil. Anybody with malaria fever received quinine plus castor oil. Anybody with skin eruptions received ointment plus castor oil. Castor oil is good for settling the digestive system in inner you can say structure of the body, you know, digestive part. तो सल्फर ऑइंटमेंट स्किन के लिए, क्विनीन होता है फीवर के अगेंस्ट फाइट करते हैं मलेरिया इन्फेक्शन कंटेजियस फीवर. गांधी नोटिस द फिल्दी स्टेट ऑफ विमेन्स क्लोथ्स. दे आस्क कस्तूरबाई टू टॉक टू देम अबाउट इट. वन वुमन टू कस्तूरबाई टू हर हट एंड सेड, लुक देयर इज नो बॉक्स और कबर्ड हियर फॉर क्लोथ्स. द साड़ी आई एम वेयरिंग इज द ओनली वन आई हैव. ड्यूरिंग हिज लॉन्ग स्टे इन चंपारण गांधी केप्ट अ लॉन्ग डिस्टेंस वॉच ऑन द आश्रम. ही सेंट रेगुलर इंस्ट्रक्शंस बाय मेल एंड आस्क फॉर फाइनेंशियल अकाउंट्स. Once he wrote to the residents and that was the time to fill in the old latrine trenches and dig new ones, otherwise the old ones would begin to smell bad. So we come to this last part of the chapter. The Champaran episode was a turning point in Gandhi's life. What I did was very ordinary thing. He declared, I declared that the British could not order me about in my own country.
this is the point that we see that Gandhi was actually adamant about. Possibly he decided that he is not going to go and he is going to make them win. And this determination arose from the fact that he was told, he was called an outsider. So that is where he decided ki mereko agar outsider bol diya ab to main yahan se is case ko pura khatam karke jaunga. Possibly this was the reason behind his determination. Why was it a turning point? I have told you already. This was given in the first paragraph of the chapter. Plus you will add it was an ordinary thing. That was the point when he declared that the Britishers are going to leave the country, and the beginning is here that when they have told him to leave, calling him an outsider, now he decides that I am not an outsider, they are the outsiders actually. So this realization possibly is the thing that made him proceed towards the ultimate victory against the British. But Champaran did not begin as an act of defiance. Ab ye bhi ek baar dekhne wali hai. स्टार्टिंग में किसी ने नहीं सोचना था कि एक कोर्ट प्रोसीडिंग्स तक बात जाएगी या मे बी इतनी ज़्यादा स्ट्रगल होगी. ही जस्ट बिगैन बाय कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स. ही थॉट दैट चलो एक मामला है देख लेते हैं. इट ग्रू आउट ऑफ एन अटेम्प्ट टू एलिवेट द डिस्ट्रेस ऑफ लार्ज नंबर्स ऑफ पुअर पेजेंट्स. एलिवेट मतलब कि डिक्रीज करना. उसने सोचा था कि मैं सिर्फ डिस्ट्रेस इनके प्रॉब्लम्स को थोड़ा ईज आउट कर दूँ. दिस वॉज द टिपिकल गांधी पैटर्न. हिज पॉलिटिक्स वर इंटरट्वाइंड with the practical day-to-day problems of the millions. His was not a loyalty to abstractions, it was a loyalty to living human beings. To abstract feelings ko loyal nahi the, he was loyal to those human beings around him. Ek baat, this was the beauty of Gandhi's activism. Isko agar aap learn kar sako ye aapke kaam aayega for writing character sketch of Gandhi. Ek aur ye line bhi aap learn kar sake to it will be good. His politics was intertwined with practical approach थी गांधी की. डे टू डे प्रॉब्लम्स ऑफ मिलियंस के साथ उनका पॉलिटिक्स चलता था. इट वॉज नॉट बेस्ड ऑन एनी ऑफ अदर मोटिव्स. इट वॉज बेस्ड ऑन द बेनिफिट ऑफ द कॉमन पीपल इन एवरीथिंग ही डिड. मोर ओवर ही ट्राइड टू मोल्ड अ न्यू फ्री इंडियन हु कुड स्टैंड ऑन हिज ओन फीट एंड दस मेक इंडिया फ्री. अर्ली इन द चंपारण एक्शन चार्ल्स फ्रियर एंड्रयूज द इंग्लिश पैसिफिस्ट हु हैड बिकम अ डिवोटेड फॉलोअर ऑफ द महात्मा came to bid Gandhi farewell before going on a tour of duty to the Fiji Islands. तो सी एफ एंड्रयूज का नाम बहुत आता है. Here I'll tell you one thing, because in case you want to study more about Gandhi, there is a lot of literature written by सी एफ एंड्रयूज. He was a great devotee of Gandhi and he has written quite categorically, quite clearly about various things that Gandhi did. So you can read about सी एफ एंड्रयूज, you can find what he's written about Gandhi. And सी एफ एंड्रयूज was available for सपोर्ट इन चंपारण केस ऑल्सो. अब यहाँ पॉजिटिव पॉइंट ये है कि वो एक ब्रिटिशर है, तो अपने टीम में एक ब्रिटिशर को खड़ा करना, तो अदर पीपल थॉट कि हमारे लिए एक प्लस पॉइंट हो सकता है. इस वजह से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और दूसरे लोगों ने सजेस्ट किया कि वाई नॉट कीप हिम, वाई नॉट लेट हिम यू नो प्रोसीड एंड हेल्प अस इन दिस चंपारण केस. है भी वो ब्रिटिशर. गांधीज लॉयर फ्रेंड्स थॉट इट वुड बी अ गुड आइडिया फॉर एंड्रयूज टू स्टे इन चंपारण एंड हेल्प हिम. Andrews was also willing if Gandhi agreed, but Gandhi was vehemently opposed. Unko wo strictly against this idea ke. You think that in this unequal fight, it would be helpful if we have an Englishman on our side? Kehte ki kya hamara palada isse bhari ho jayega? Pehle English rich hai, peasants poor hai. Ek Englishman idhar aa jayega to kya hum unke barabar aa jayenge? Will it be possible? This shows the weakness of your heart. The cause is just. हमें ये नहीं भूलना है कि हम जो कर रहे हैं वो उसमें जस्टिफिकेशन है, वो जस्ट है, वो इट इज़ बेस्ड ऑन जस्टिस, इट इज़ बेस्ड ऑन ट्रूथ. वी डोंट हैव टू फॉरगेट दैट. एंड इफ यू आर फॉरगेटिंग दैट, देन यू विल रिजॉर्ट टू सच वीक यू नो स्ट्रैटेजीज, एंड दिस इज नॉट राइट. द कॉज इज जस्ट एंड यू मस्ट रिलाई अपॉन योर सेल्स टू विन द बैटल. ये गांधी का एक बहुत प्लस पॉइंट था. ही वॉन्टेड, ही थॉट दैट ही शुड बी सेल्फ रिलायंट. जो हम कर रहे हैं वो सब हमारे अपने लेवल पे, डिपेंडेंसी किसी और पे नहीं होनी चाहिए. अपने रिसोर्सेज को क्रिएट करो ताकि यू कैन परफॉर्म बेटर इन द बैटल. यू शुड नॉट सीक अ प्रॉप इन मिस्टर एंड्रयूज बिकॉज ही हैपेंस टू बी एन इंग्लिश मैन. तो ये जब उन्होंने बोला, ही हैड रेड आवर माइंड्स क्लियरली, राजेंद्र प्रसाद सेज, एंड वी हैड नो रिप्लाई. गांधी इन दिस वे टॉट अस अ लेसन इन सेल्फ रिलायंस. सो एंटायर चंपारण एपिसोड वॉज अ लेसन इन सेल्फ रिलायंस, इंडियन इंडिपेंडेंस एंड हेल्प टू शेयर क्रॉपर्स. ये सब तीनों चले
एंड ऑल दीज वर बाउंड टुगेदर. सो हम गांधीयन वैल्यूज कितनी सारी देखते हैं इस चैप्टर में, हम गांधीयन एक्टिविज्म देखते हैं, गांधीयन अचीवमेंट देखते हैं. अचीवमेंट क्या थी? सिर्फ ये नहीं थी कि केस जीत लिया, अचीवमेंट ये थी कि लोगों को उसने उठाया. ही टॉट पीपल हाउ टू यू नो फाइट फॉर देमसेल्व्स, हाउ टू बी फियरलेस, हाउ टू नॉट रिजॉर्ट टू सच थिंग्स कि एक ब्रिटिशर अपनी तरफ कर लो तो हम जीत जाएंगे. सेल्फ रिलायंट हो, डरना नहीं है, खड़े हो अपनी प्रॉब्लम के लिए खड़े होना. इन दिस वे अ क्वेश्चन, अ फ्यू क्वेश्चंस, जस्ट हैव अ लुक. व्हाट डिड द ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स डिमांड फ्रॉम द शेयर क्रॉपर्स? व्हाट मेड द जज रिलीज गांधी एट लिबर्टी? व्हेन डिड गांधी डिक्लेयर दैट द बैटल ऑफ चंपारण इज वन एंड व्हाई? दैट कंप्लीट्स दिस फेज. लेट्स प्रोसीड टू द नेक्स्ट वन.